रिमझिम ये सावन फिर बरसाते। बात करते हैं शिवांगी जोशी और मोहसिन खान के नए अपडेट के बारे में। अंकित गुप्ता के साथ ये सॉन्ग आया और उस पे शिवांगी जोशी रील बनाते हुए नज़र आ रही हैं। जैसा कि हम देख रहे हैं वो इस गाने पे रील बनाते हुए। चलिए हम गाने के साथ सुनते हैं। और इसके साथ कल रात शिवांगी जोशी ने बहुत सारी स्टोरी शेयर की हैं। ये एक स्टोरी है और आगे दिखाते हैं आपको दूसरी स्टोरी, और आगे भी कई सारी स्टोरी इन्होंने शेयर की हैं। और साथ में अपने वायरल फ़ोटोज़ भी शेयर किए हैं इन्होंने स्टोरी पे लगा के। अपने नए सीरियल के कुछ फ़ोटोज़ भी देखने को मिले हैं। और बात करते हैं मोहसिन खान ने इंस्टाग्राम पर पोस्ट किए बहुत सारे फ़ोटोज़ देखने को मिले हैं। और दोस्तों बताइए आपको ये वीडियो कैसा लगा। वीडियो को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करिएगा।